भयभीत साउंड मैंने किसी बुझीपारे हठात 10टा बेले मु घर बाहर मो दुकान को जी मुझे रेडी होची हठात सीढ़ी पाखे कला गोटे एत जोर आवाज है जे कि मो घरटा एकदम पूरा थरी उठिला एवं मो पाखे गोटे पशुरे भी बंधा होता सी तार छानिया तो दौड़ी घर को पलैगला गला तापर मुझे भाविली कौन गाड़ी टायर फाटिला कि कौन तो मत कहीं भारी माने नर्भस लगिला हेटु मो पाखे दौड़ दौड़ी आसी जन को पचारि पचारा से कहला हाँ काली भी से भाया आवाज होता आउरी तापर घरे मत कहले जे हाँ 3-4 दिन तले से भाया गोटे बारंबार आवाज होउची ये अवस्था किंतु ये तो माने भारी भयानक गोटे शब्दटा है तापर देखिली पाखे जन को पचारि से कहला कि हाँ मोर भी घरे ये अवस्था है समस्त भयभीत होकर बाहर को चली आसिले तेणु ये हेले आमे माने केमते कौन रहीबू हाँ नेचुराली विपद रोची मोर नर्भसनेस बहुत जोर बढ़ीगला एज है आज्ञा से तो नेचुराली तो डर भी लगे जो भाई गरम हो नर्भ एमती तो झाड़ तो जो कष्ट हो रात निद ठीक ना सब मैंने नर्भस भाया लगुच जो शब्दटा मैंने गोटे मैं कौन आप कहीहबनी से शब्दर येटा मो घरटा पूरा थरी उठिला आज ठीक 10टा समय जो गोटे आवाज आसला जो ब्रिज ऊपर कौन गाड़ी फाड़ी पड़गला मुझे समय परिवा किणुए काली भी सेरकम होता बालेश्वर भी आज सोर है यहाँ हुए तो भावुँ से ब्लास्टिंग फ्लास्टिंग हो कि चांदीपुर ITR ये टेस्ट रेंज हो एडी जोर आवाज जो होने थरमर होगा दुकान मानक सब थापर जिनस सब खसीगला जहाँफल लोक गुड़ा बहुत हईराण चाह पीता लोक दुकान सब उठी आसिले आया बारंबार है बेले प्रशासन किसी निघा रखु ना ठीक 10टा समय एत जोर साउंड है जे माने दुकान सब माने थरी उठला शोकेस सब थरी उठला एवं आम भय भितर शोकेस बाहर आम बाहर को पलि तापर किछ समय पर जो रैक गुड़ा जो थरुला माल गुड़ा जो पड़ी आम उठेक रखिलु आ बहुत प्रचंड भाव में गोटे शब्द है आ भयभीत लोक मैंने हो गले डरी किसी लोक चाह पीउले चाह दुकान उठिकी माने धाइबा लगिले कौन शब्द भावुँ आम भावुचे कौन क्षेपणास्त्र परीक्षा कराऊँ तार प्रभाव में से बम ब्लास्ट होती आम भावुचे आम तो कहीपर ना आम यह भावु जेहेतु स्वर चांदीपुर पाख तेणु से यही प्रकार परीक्षामूलक भाव टेस्ट करटा भी होता है कौ कारण ITR जो करा टेस्ट करा से टेस्ट फल गोटे प्रखंड शब्द एत जोर है जे आम भयभीत हो दुकान बाहरी गलु।